नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल 7 PM स्टोरी पर, जहां हर रात 7 बजे खुलती है एक नई कहानी, कुछ डरावनी, कुछ रहस्यमयी, कुछ दिल को छू लेने वाली। तो तैयार हो जाइए, अभी शुरू होने वाली है आज की कहानी। अंधेरा गहरा हो चुका है, दीपक जल चुका है और अब शुरू होती है 7 PM स्टोरी की एक और अनोखी कहानी। मेरा नाम कर्नल विक्रम सिंह है। भारतीय सेना में 18 साल की सेवा के बाद मुझे जम्मू कश्मीर के एक दूर दराज के आर्मी कैंप में पोस्टिंग मिली। कैंप का नाम था पोस्ट 7। बहुत ऊंचाई पर बर्फीले पहाड़ों के बीच, चारों तरफ सिर्फ सन्नाटा और ठंड। जब मैं वहां पहुंचा तो कैंप के कमांडिंग ऑफिसर मेजर राठौर ने मुझे चेतावनी दी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, मेजर, मैं 18 साल से आर्मी में हूं, भूत प्रेत में विश्वास नहीं करता। पहले कुछ दिन सब नॉर्मल रहा, ट्रेनिंग, गार्ड ड्यूटी, बॉर्डर पेट्रोलिंग। लेकिन 5वें दिन रात के 2:45 पर मेरे कमरे का दरवाजा खटखटाया गया। मैं उठा, बाहर कोई नहीं था। फिर से खटखटाहट हुई। मैंने दरवाजा खोला, बाहर सिपाही रमेश खड़ा था। उसका चेहरा पीला था। सर, पोस्ट 7 पर कुछ गड़बड़ है, सिपाही कुलदीप ने कहा कि उसे कोई आवाज आ रही है। मैंने तुरंत जैकेट पहनी और उसके साथ चल पड़ा। पोस्ट 7 कैंप से थोड़ा ऊपर घने जंगल के किनारे था। वहां सिर्फ 2 सिपाही ड्यूटी पर रहते थे। जब हम वहां पहुंचे तो सिपाही कुलदीप घबराया हुआ खड़ा था। सर, कोई मेरे नाम से पुकार रहा था, लेकिन आवाज मेरी मां जैसी थी। मेरी मां तो 3 साल पहले गुजर गई थीं। मैंने शांत रहते हुए कहा, शायद हवा का शोर होगा, घबराओ मत। लेकिन जैसे ही मैंने ये कहा, जंगल से एक आवाज आई, विक्रम बेटा, आओ, मैं इंतजार कर रही हूं। मेरा खून ठंडा पड़ गया। ये मेरी मां की आवाज थी, जो 12 साल पहले मर चुकी थी। मैंने सिपाही कुलदीप और रमेश को शांत रहने को कहा, हालांकि मेरे अपने हाथ कांप रहे थे। वो आवाज मेरी मां की आवाज बिल्कुल वैसी ही थी। तुम दोनों यहां रहो, मैं अंदर जाकर देखता हूं। मैंने अपनी टॉर्च और सर्विस रिवॉल्वर निकाला और जंगल की तरफ बढ़ा। पोस्ट 7 के पीछे घना जंगल था, बर्फ पड़ी हुई थी, हर कदम पर क्रंच की आवाज हो रही थी। कुछ दूर जाने के बाद मुझे लगा जैसे कोई मेरे पीछे चल रहा है। मैं रुका, आवाज रुक गई। जैसे ही मैं आगे बढ़ा, फिर से कदमों की आवाज आई। मैंने जोर से कहा, कौन है, बाहर निकलो। कोई जवाब नहीं। तभी जंगल से फिर वही आवाज आई, विक्रम बेटा, ठंड लग रही है, मुझे घर ले चलो। मेरा गला सूख गया। मैंने टॉर्च चारों तरफ घुमाई, कुछ नहीं दिखा। अचानक मेरे रेडियो सेट पर आवाज आई, रमेश रेडियो से, सर, सर, पोस्ट 7 पर कुछ गड़बड़ है, कुलदीप बेहोश हो गया है। मैं तेजी से वापस लौटा। कुलदीप जमीन पर पड़ा था, उसकी आंखें खुली हुई थीं, लेकिन वो कुछ देख नहीं रहा था। रमेश, सर, उसने कुछ कहा, मेरी मां आई थी, वो मुझे ले जाने आई थी। मैंने कुलदीप को हिलाया, वो होश में आया और चीख पड़ा, सर, वो मेरी मां थी, लेकिन उसका चेहरा सड़ा हुआ था। मैंने उसे शांत किया और दोनों को पोस्ट पर रहने को कहा। कैंप लौटते समय मेरे दिमाग में सवाल घूम रहे थे, ये क्या हो रहा है? क्या ये सिर्फ हमारी थकान है, या फिर यहां कुछ और है? उसी रात 3:30 बजे मेरे कमरे का दरवाजा फिर खटखटाया गया। मैंने दरवाजा खोला, बाहर कोई नहीं था, लेकिन फर्श पर एक पुराना पीला पड़ा हुआ लिफाफा पड़ा था। मैंने उसे उठाया। लिफाफे पर मेरे नाम से लिखा था, बेटा विक्रम। अंदर एक चिट्ठी थी, मेरी मां का हाथ का लिखा हुआ, जो उन्हें 12 साल पहले लिखी थी, जब वे मरने वाली थीं। चिट्ठी में लिखा था, विक्रम, अगर मैं मर गई तो भी तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूंगी। मेरा हाथ कांप गया। तभी मेरे पीछे से एक ठंडी सांस की आवाज आई। आवाज, बेटा, मैं आ गई हूं। चिट्ठी पढ़कर मैंने चारों तरफ देखा। कमरा खाली था, लेकिन हवा में एक पुरानी खुशबू थी, मेरी मां की साड़ी की महक। मैंने चिट्ठी को मेज पर रख दिया और बिस्तर पर बैठ गया। मेरे हाथ अभी भी कांप रहे थे। तभी मेरे कमरे के कोने में कुछ सरसराया। मैंने टॉर्च घुमाई। कोने में मेरी मां की वो लाल साड़ी पड़ी हुई थी, वो साड़ी जो उन्होंने अपनी मौत के दिन पहनी थी। मैंने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही मेरा हाथ उस पर गया, साड़ी अपने आप हिलने लगी, जैसे कोई उसके अंदर हो। आवाज, विक्रम, ये साड़ी मुझे बहुत पसंद थी। तुमने इसे मेरी आखिरी यात्रा में पहनाया था ना? मैं पीछे हट गया। मां, ये आप नहीं हो सकती, आप चली गई थी। साड़ी धीरे धीरे उठी और हवा में लहराने लगी, जैसे कोई अदृश्य शरीर उसे पहने हो। आवाज, मैं गई कहाँ थी बेटा?
तुमने मुझे कभी छोड़ा ही नहीं। हर रात तुम मुझे याद करते हो। मैं तो तुम्हारे साथ हूं, हमेशा। अचानक साड़ी मेरी तरफ बढ़ी। मैं दीवार से सट गया। साड़ी मेरे चेहरे के बहुत पास आ गई। उसमें से मेरी माँ की सड़ी हुई खुशबू आ रही थी। आवाज, तुम्हें याद है जब तुम छोटे थे तो मैं तुम्हें ये कहानी सुनाया करती थी, रण की डायन की। अब मैं भी वैसी ही बन गई हूं क्योंकि तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया। मैंने जोर से चिल्लाया, मैं, बाहर निकलो। साड़ी अचानक जमीन पर गिर गई। कमरा फिर शांत हो गया। मैंने साड़ी को जलाने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही मैंने माचिस जलाई, साड़ी अपने आप गायब हो गई। उसी रात 2:45 मेरे रेडियो पर एक मैसेज आया। रमेश, रेडियो से, सर पोस्ट 7 पर फिर समस्या है। कुलदीप फिर बेहोश हो गया है। उसने कहा मेरी माँ आई थी, वो मुझे ले जाने आई थी। मैं तुरंत तैयार हुआ और पोस्ट 7 की तरफ दौड़ा। जब मैं वहां पहुंचा तो कुलदीप जमीन पर पड़ा था। उसकी आंखें खुली हुई थीं, लेकिन वो कुछ देख नहीं रहा था। रमेश, सर, उसने कहा कि उसकी मां ने उसे गले लगाया, लेकिन उसकी मां की हड्डियां बाहर निकल रही थीं। मैंने कुलदीप को होश में लाने की कोशिश की। तभी कुलदीप ने मेरी तरफ देखा और फुसफुसाया, सर, वो आपकी मां नहीं थी, वो कुछ और था जो आपकी मां का रूप धरकर आया था। मेरा खून ठंडा पड़ गया। कुलदीप को होश में लाने के बाद मैंने पूरे कैंप को अलर्ट कर दिया। मैंने सभी सिपाहियों को बताया कि रात के 3 बजे के बाद कोई अकेला ना घूमे, लेकिन मैं खुद जानता था कि ये कोई साधारण समस्या नहीं है। उस रात 3:40 पर मेरे कमरे का दरवाजा फिर खटखटाया गया। मैंने दरवाजा खोला। बाहर कोई नहीं था, लेकिन फर्श पर एक और पुराना लिफाफा पड़ा था। इस पर लिफाफे पर मेरी मां का नाम लिखा था, सुमित्रा सिंह। मैंने उसे खोला। अंदर मेरी मां का वो आखिरी पत्र था जिसे उन्होंने मरने से पहले लिखा था। पत्र में लिखा था, विक्रम बेटा, अगर मैं मर गई तो भी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगी। मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूंगी। तुम कभी डरना मत। मैं पत्र को पढ़कर स्तब्ध रह गया। तभी मेरे पीछे से एक ठंडी सांस की आवाज आई। आवाज, बेटा, पत्र पढ़ लिया? मैं तेजी से मुड़ा। मेरी मां कमरे के कोने में खड़ी थी। वो वही साड़ी पहने हुए थी जो उन्होंने अपनी मौत के दिन पहनी थी, लेकिन उनका चेहरा सड़ा हुआ, आंखें गहरे गड्ढों जैसी, मुस्कुराहट बहुत डरावनी। मां, तुम मुझे भूल गए थे ना? 12 साल हो गए। तुमने मेरी याद में कभी दीपक तक नहीं जलाया। मैं, मां, आप असली नहीं हो सकती। आप चली गई थी। मैं गई कहाँ थी? तुमने मुझे कभी जाने ही नहीं दिया। हर रात तुम मुझे याद करते हो। मैं तो तुम्हारे अंदर हूं, तुम्हारे डर में, तुम्हारे अपराध बोध में। मां धीरे धीरे मेरी तरफ बढ़ी। उनके पैर जमीन को छू नहीं रहे थे। मैंने कहा, रुक जाओ, तुम मेरी मां नहीं हो। मां ने कहा, तो फिर मैं कौन हूं विक्रम? बोलो, मैं कौन हूं? अचानक कमरे का तापमान बहुत गिर गया। मेरी सांसें सफेद धुएं की तरह दिखने लगी। मां अब मेरे बहुत करीब थी। उनके चेहरे से सड़ाहट आ रही थी। मां ने कहा, मैं वो हूं जो तुमने कभी स्वीकार नहीं किया। तुम्हारा गिल्ट, तुम्हारा डर, तुम्हारा अकेलापन। मैंने जोर से चिल्लाया और अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकाल ली। मैंने कहा, बाहर निकलो। मैंने फायरिंग कर दी। गोली दीवार में लगी। मां हंसने लगी। उनकी हंसी पूरे कमरे में गूंजने लगी। बेटा, गोली से क्या होगा? मैं तो पहले ही मर चुकी हूं। फिर अचानक सब शांत हो गया। मां गायब हो गई। कमरे में सिर्फ एक चीज रह गई थी, मेरी मां की वो लाल साड़ी जो अब मेरे बिस्तर पर पड़ी हुई थी। मां के गायब होने के बाद पूरा कैंप अराजक हो गया। सिपाही रमेश ने मुझे बताया कि पोस्ट 7 पर कुलदीप फिर से बेहोश हो गया है। मैं तुरंत वहां पहुंचा। कुलदीप जमीन पर पड़ा था। उसकी आंखें खुली थी, लेकिन वो कुछ देख नहीं रहा था। उसके चेहरे पर भय था। रमेश सर, उसने फिर कहा, मेरी मां आई थी, लेकिन वो मेरी मां नहीं थी, वो कुछ और था। मैंने कुलदीप को होश में लाने की कोशिश की। जब वह होश में आया तो उसने मेरी तरफ देखकर कांपते हुए कहा, कुलदीप सर, वो आपकी मां नहीं थी। वो किसी और चीज का रूप थी जो हमारे अंदर के डर को जानती है और उसी रूप में आती है। मैंने पूरे कैंप को अलर्ट कर दिया। सभी सिपाहियों को जोड़कर रखा। रात की गार्ड ड्यूटी डबल कर दी। लेकिन फिर भी रात के 4:20 पर रेडियो पर एक सिपाही की चीख सुनाई दी। सिपाही, सर, पोस्ट 12 पर कोई मेरी पत्नी का रूप लेकर आया है। वो मुझे ले जाने आई है। मैंने तुरंत टीम के साथ पोस्ट 12 की तरफ दौड़ लगाई। जब हम वहां पहुंचे तो सिपाही रंजीत जमीन पर बेहोश पड़ा था। उसके चेहरे पर खून के निशान थे। उसकी साथी, सर, वो कह रहा था कि उसकी पत्नी आई है, लेकिन उसकी पत्नी तो 2 साल पहले गुजर गई थी। मैंने चारों तरफ टॉर्च घुमाई। जंगल में कुछ हिलता दिखा। मैंने जोर से चिल्लाया, मैं, बाहर निकलो।
कोई जवाब नहीं, लेकिन हवा में एक फुसफुसाहट थी। आवाज, विक्रम, अब तुम्हारा नंबर है, मैं तुम्हारे सबसे करीब हूं। मैंने रिवॉल्वर निकाल लिया। तभी मेरे पीछे से एक सिपाही चीखा, सर आपके पीछे। मैं मुड़ा। मेरी माँ मेरे ठीक पीछे खड़ी थी, उनके चेहरे पर वही डरावनी मुस्कान। बेटा, अब तुम भी मेरे साथ आ जाओ, यहाँ बहुत अकेलापन है। मैंने गोली चला दी। गोली उनमें से गुजर गई। माँ हंसते हुए हंसी। गोली से क्या होगा, मैं तो पहले ही मर चुकी हूं, अब तुम्हारी बारी है। मैं पीछे हटने लगा। तभी पूरे जंगल से कई आवाजें आने लगी, किसी की माँ, किसी की पत्नी, किसी की बेटी। सभी सिपाहियों के डर का रूप लेकर पूरे जंगल से चीखे और फुसफुसाहटें आने लगी। हर सिपाही के डर का रूप लेकर वो चीजें हमें घेर रही थी। मैंने रिवॉल्वर निकाला और जोर से चिल्लाया, सभी सिपाही पीछे हटो, घेरे में आ जाओ। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सिपाही रमेश चीखता हुआ आगे बढ़ा। उसके सामने उसकी पत्नी खड़ी थी। वो उसे गले लगाने के लिए बढ़ी। रमेश, प्रिया, तुम यहां कैसे? जैसे ही उसने उसे गले लगाया, उसकी पत्नी का चेहरा पिघलने लगा, उसकी हड्डियां बाहर निकल आई। रमेश चीखता हुआ जमीन पर गिर गया। मैंने गोली चलाई, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। मेरी मां अब मेरे बहुत करीब थी। मां, विक्रम, अब तुम भी आ जाओ, यहां बहुत अकेलापन है, हम सब इंतजार कर रहे हैं। मैंने आंखें बंद कर ली और जोर से चिल्लाया, तुम मेरी मां नहीं हो, तुम मेरे डर हो, मेरे अपराध बोध हो, मैं तुम्हें स्वीकार नहीं करता। जैसे ही मैंने ये शब्द कहे, मेरी मां की छाया चीखने लगी, उनका रूप टूटने लगा। पूरे जंगल में चीखें गूंजने लगी। एक एक करके सभी छायाएं हवा में घुलने लगी। जंगल फिर से शांत हो गया। सुबह होते ही हमने देखा, कुलदीप, रमेश और 2 अन्य सिपाही गायब थे। उनकी जगह सिर्फ खाली बूट और राइफलें पड़ी थी। मैंने कैंप को खाली करवा दिया। आज भी पोस्ट 27 खाली पड़ा है। कहते हैं कि रात को वहां से आवाजें आती हैं, किसी की मां, किसी की पत्नी, किसी की बेटी, और कभी-कभी आपकी अपनी आवाज भी। न तो दोस्तों, यहीं खत्म होती है आज की कहानी। कैसी लगी आज की कहानी? कमेंट में जरूर बताना। आपको सबसे ज्यादा कौन सा हिस्सा डराया या फिर कौन सा ट्विस्ट पसंद आया? अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलना, ताकि हर नई कहानी आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगली कहानी और भी डरावनी और रोचक होने वाली है। मिलते हैं कल रात ठीक 7 PM पर। अब सोने से पहले एक बार फिर सोच लेना, क्या सचमुच अकेले सो पाओगे? अच्छी रात, या कहें डरावनी रात। 7 PM स्टोरी, जहां कहानियां कभी खत्म नहीं होती। जय श्री राम। नमस्कार।